तो हाय हेलो वेलकम बैक टू द चैनल। आज हम एक नया सीरीज शुरू कर रहे हैं अपने चैनल पे, जिसका नाम है लेट्स शॉप, या फिर ऐसा कुछ तड़कता भड़कता नाम रखेंगे, क्योंकि आज जो वीडियो बन रहा है एक ऐसा चीज है जिसे कि हमें खरीदना है कुछ, एक फोन मान लो खरीदना है, ठीक है। तो 15,000 में कोई 5G फोन मिल, कौन सा फोन अच्छा रहेगा, उसका रिव्यू कैसा है, उसका फोटोज सारे चेक करेंगे, ऐसा कुछ मतलब सीरीज शुरू कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो आज जो वीडियो बनने वाला है, आज एक 30,000 में एक अच्छा पीसी बनेगा, ठीक है, जो कि स्टूडेंट के लिए बेस्ट तो रहेगा ही। मान लो आप कोई डिजाइनर हो, ग्राफिक डिजाइनर हो, तो छोटा मोटा काम कर सकते हो, ठीक है। और एडिटिंग थोड़ा बहुत भी हो सकता है, गेमिंग तो मैं बोलूंगा नहीं, लेकिन हाँ, गेमिंग भी थोड़ा बहुत शायद कर सकते हो, ऐसा एक पीसी बनाएंगे। और आज मैं वीडियो रिकॉर्ड करने वाला हूँ, जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग वो अपने आईपैड में करने वाला हूँ। मैं पहली बार उसमें माउस यूज कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहा है, बट ठीक है, देखते, ठीक है। तो अभी मैं अपना क्रोम ओपन कर देता हूँ। तो ये रहा amazon.in, ठीक है। अभी क्योंकि 30,000 में कर रहे हैं, तो हम ट्राई करेंगे i3 का, अगर कोई 12th जनरेशन का प्रोसेसर मिल जाए, और उसी हिसाब से सेट करते हैं। तो कोर i3 12th जनरेशन प्रोसेसर, ओके। 10th जनरेशन में पड़े 7,000, तो 10th जनरेशन भी सही है। 30,000 के अंदर आपको और क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट हम आज कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं हम i3 का कर रहे हैं 12th जनरेशन, जो कि ये i5 का इतना कम कैसे हो गया रेट, ऐसे कि सॉरी 10th जनरेशन का, ठीक है। ये रहा 11,000 का, 11,700 का है उसका MRP। अब इसको करते हैं ऐड, इसमें पड़ेगा मतलब ये LG 1700 का सॉकेट लगेगा, जो कि LG 1700 12th जनरेशन का मतलब सपोर्टेड है मदरबोर्ड। तो इसको हम ऐड करते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हम LGA 1700 मदरबोर्ड सर्च करते हैं। फिर कोई एक 7,000 के अंदर, हाँ, जैसे कि ये मैं DDR4 12th जनरेशन, ये सही है। एक बार उसके पोर्ट्स एंड NVMe ही सपोर्ट करता है कि नहीं, वो भी चेक कर लेते हैं। आई गेस सपोर्ट करता ही होगा। और क्या क्या है इसमें, MSA Pro मतलब माइक्रो ATX सपोर्ट्स इंटेल 12th जनरेशन कोर प्रोसेसर, ठीक है। 2x है DMA, अच्छा 2 इसमें अपने को मिलेगा, रैम का स्लॉट मिलेगा, और एक PSLE पड़ेगा मिलेगा, ठीक है। एक M.2 सपोर्ट करता है, जो कि एक SSD अच्छा वाला SSD है, ठीक है। इसको ही करते हैं, इसका पोर्ट्स एक बार देख लेते हैं। इसमें ठीक है, HDMI केबल का पोर्ट है, और USB 3.2 Gen 1 का है, ठीक है। USB 2.0 का भी एक है, ठीक है। इसको करते हैं ऐड, ठीक है। अभी अगर 18,000 18,500 से ऊपर हो गया भाई, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, 8GB का कोई DDR4 कितना पड़ता है, 8GB DDR4 रैम, ठीक है। ये पड़ता है 1700 पर। कंपनी पता नहीं क्या है, कौन सी कंपनी है। एक क्रुशियल का है 8GB DDR4, 1600 1550 रुपये पड़ता है, दिखता है। और कोई ये XPG का अच्छा है, बट हम क्योंकि बजट लो है, तो फिलहाल हम इसको, अच्छा ये तो लैपटॉप के लिए है, इसको नहीं ले सकते। हाँ ये ले सकते हैं 1625 रुपये, जो कि डेस्कटॉप के लिए। ये देखो, ये LPDDR रैम है, क्योंकि ये छोटा सा साइड में हाइट थोड़ा ज़्यादा होता है ना, और ये बेस थोड़ा कम होता है, तो वो लैपटॉप के लिए होता है वो, ठीक है। हम क्योंकि डेस्कटॉप बना रहे हैं, तो अभी हम क्रिस्टल रैम 8GB DDR4 ले लेते हैं। इसको भी करते हैं ऑटो कार्ड। फिर अपने को क्या चाहिए, NVMe का SSD चाहिए, हम 256GB का ले लेते हैं, 256GB NVMe SSD, ठीक है। इसका पड़ता है अपने को कुछ, मिलेनियम टेक्नोलॉजी कौन है भाई, SP सिलिकॉन। ये रेटिंग तो अच्छा है, मैं हमेशा ट्राई करता हूँ कि रेटिंग थोड़ा अच्छा हो, और ब्रांड तो ठीक ठाक है, मतलब ब्रांड भी है, वारंटी के लिए भी अच्छा है। बट क्योंकि अपना बजट थोड़ा लो है,
ये एंड स्पोर्ट्स का भी सही है वैसे, और एसर का भी है, और PNY भी है। PNY का मेरे पास एक ईयरफोन था, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का था, बट हम ये वेस्टर्न डिजिटल में पता नहीं, अभी 3 ईयर का वारंटी है। देखते हैं दूसरा कुछ सैमसंग वगैरह मिलेगा क्या, ये कम प्राइस में है। ये कहाँ चला गया? नहीं, इतने में तो कुछ खास नहीं मिल रहा। जेब्रोनिक्स नहीं, चलो वेस्टर्न डिजिटल का लेते हैं हम, 1850 रुपये। ये वारंटी भी चाहिए अपने को, है ना। ओके, ऐड टू कार्ट। अभी इसमें हम 22,000 हो चुका है ऑलरेडी। अपना हो गया, क्या क्या हो गया, गो टू कार्ट में अगर जाते हैं हम तो अपना हो गया SSD हो गया, रैम हो गया, मदरबोर्ड हो गया, और प्रोसेसर हो गया। हाँ, प्रोसेसर याद आया, अभी देखो मैं यहाँ पे ना डायरेक्ट जी, एक सेकंड कहाँ चला गया, यहाँ पे अगर F होगा ना, दैट मीन्स वो ग्राफिक्स कार्ड के बिना नहीं चलेगा, क्योंकि हमें ग्राफिक्स कार्ड की जरूरत है नहीं, हम 30,000 में कर रहे हैं। तो ज़रूरी है कि उससे पहले मतलब नंबर के बाद जो प्रोसेसर के F ना हो, ठीक है। तो ये हमारा बिना ग्राफिक कार्ड का प्रोसेसर है, ठीक है। अभी लाने अपने को एक PSU लेना है अपने को, एक 400 वाट का PSU बहुत ज़्यादा है, मतलब अच्छा है इसके लिए, 400 वाट का PSU, ठीक है। 2000 ये होगा सही। ये एंड ई स्पोर्ट्स का 1200 में अच्छा पड़ेगा। वैसे ये आर्टिस्ट VIP का है कोई, पर इसका मुझे पता नहीं एक्चुअली कौन सा ब्रांड है, क्या है, कैसा क्या मतलब वारंटी क्या सीन है, ठीक है। सबका वारंटी एंड में एक बार चेक कर लेंगे, मैंने वारंटी जल्दी जल्दी में वारंटी चेक करना भूल गया। ओके, ये वारंटी देता है अपने को कितना, 7 रिप्लेसमेंट, 2 ईयर वारंटी, दैट्स नाइस, ठीक है। आर्ट टू कार्ट। अभी अपने को एक कैबिनेट चाहिए, TC कैबिनेट, तो सस्ता सा मिल जाए कोई 1,000-1,200 में। इतना तो सस्ता मिलेगा नहीं कि 2,500 में बता रहा है। 2,500, 3,000, 15 से अंडर 1,500 करेंगे, देखते हैं मिलता है क्या। अंडर 1,500 मिल जाना चाहिए। एक जेब्रोनिक का है, पर बहुत ही सस्ता सा लग रहा है एकदम। ये क्या कैबिनेट है? अच्छा, ये उसका स्टैंड है। नहीं, उतना ही सही है भाई, ये इतना भी सस्ता यूज नहीं करना, ठीक है। इसमें बैक करते हैं। किसी कैबिनेट, ये 2,500 का जो था, ये एंड स्पोर्ट्स का अच्छा है, वैसे लुक्स ही अच्छा है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम 30,000 में लुक्स खराब ले रहे हैं। ओके, रियर फैन भी है इसमें एक इंस्टॉल, हाँ इसमें बैक में ये देखो, ठीक है, ये रहा। तो इसको हम आर्ट टू कार्ट कर देते हैं। अभी अपने को 25,800 हो गया। प्रोसीड टू, ओ नहीं, प्रोसीड टू बाय नहीं करना है, पहले अपने को सारा सबका वारंटी चेक करना भी है। गो टू कार्ट, पहले सारे टैब्स हटा देते हैं, ऑटोमेटिक न्यू टैब खुल जाता है मशीन, ठीक है। तो अपने को एक कैबिनेट हो गया, उसका PSU हो गया, एक SSD हो गया। हम SSD प्रेफर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि SSD बहुत फास्ट होता है, और स्पेशली NVMe बहुत ज़्यादा फास्ट होता है। इसका स्पीड का कुछ 3,000 3,500 MBPS होता है, जो कि काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और कैपेसिटी 240 GB, अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। अगर हम चाहे तो और 2 TB का एक हार्ड डिस्क भी लगा सकते हैं। अभी अपने पास बजट तो है, मैं कोशिश कर रहा हूँ अगर कोई मॉनिटर आ जाए इसके अंदर तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी। अपने को एकदम पूरा का पूरा सिस्टम भी अच्छा खासा सिस्टम मिल जाएगा अपने को 30,000 में, ठीक है। ठीक है, कुछ भूलते नहीं रहा हूँ मैं।
और मैं ये पता नहीं जल्दी जल्दी क्यों बना रहा हूँ जो कि मेरे को करना था थोड़ा टाइम ज़्यादा। ठीक है, फर्स्ट वीडियो है तो शायद इसलिए थोड़ा सा ऐसा हो रहा है। मैं एक्चुअली देखता हूँ। बाकी प्रोसेसर हो गया, ये अपने को मिल जाएगा कितना, ये अपने को मिल जाएगा वारंटी कितना है इसका भाई, इसका वारंटी है 3 ईयर वारंटी है और नॉन रिटर्नेबल है। कोई बात नहीं, अगर कोई अमेजोन में प्रोडक्ट देखते हो कि नॉन रिटर्नेबल है और उसमें कोई खराबी पड़ती है आपको डिलीवरी के टाइम में देखने के बाद, आप कॉल कर सकते हैं अमेजोन के कस्टमर केयर को और बोल सकते हैं ऐसा ऐसा है और इसका मैं क्या करूँगा, रिटर्न पॉलिसी नहीं है, बट वो फिर उस टाइम में बात करके हो जाती है, तो टेंशन लेने का नहीं है। तो 3 ईयर का वारंटी मिलता है अपने को, ठीक है, फिर प्रोसेसर में और मदरबोर्ड में भी आई थिंक 3 ईयर का वारंटी होना चाहिए। हाँ, मदरबोर्ड में भी 3 ईयर की वारंटी है, जो कि अच्छी बात है। फिर अपने को चाहिए, फिर अपने को क्या होगा, एक रैम का भी 3 ईयर का ही होएगा मेरे ख्याल से। वारंटी पॉलिसी इसमें क्या बता रहा है, नो वारंटी, वाई? ये तो मुश्किल है, वारंटी नहीं है इसमें, तो अपने को चाहिए कोई वारंटी वाला। फिर देखते दूसरा कोई, ये इसको नहीं लेते हैं, ठीक है। क्या कि रैम में वैसे तो कुछ खराब इतना खास होता नहीं है, बट क्यों रिस्क लेने का है, ठीक है ना। 8GB DDR4 रैम, XPG का ले लेते हैं, वो वारंटी में होगा आई गेस। इसका क्या है, LPX, लैपटॉप लेता नहीं, ये है XPG अल्ट्रा 8GB 1800 रुपये। हाँ, ये 5 साल की वारंटी है भाई, 5 साल का वारंटी, क्या बात है। ऑटो काट करो, ठीक है, और गो टू कार्ड करके उधर उसको पहले रिमूव करते हैं, नहीं तो वो भी आ जाएगा अपने पास, ठीक है। डिलीट, चलो अपने को 3 ईयर का, इसमें 5 ईयर का वारंटी मिल गया। NVMe SSD में भी 3 ईयर का वारंटी है। और अपने को ये जो है PSU में वारंटी मिलता है क्या, PSU में वारंटी 2 ईयर का वारंटी है और 7 डेज का रिप्लेसमेंट पॉलिसी है, तो जो कि अच्छी बात है, ठीक है। अब हम करते हैं, कितना रुपए हो गया अपने को, कार्ड, वेरिजर कार्ड 26,080 रुपये हो गया, ठीक है। तो 4,000 के अंदर और कोई बचा तो नहीं, आई थिंक इसमें कोई इसकी जरूरत है नहीं पंखे की, क्योंकि प्रोसेसर में ऑलरेडी वो CPU कूलर आता है, ठीक है। और CPU कूलर अगर एक्स्ट्रा लेना चाहते हैं तो 1500-1600 रुपये एक्स्ट्रा पड़ेगा, वो देख लेते हैं। बट 4,000 में कोई देखते हैं, कोई मॉनिटर सस्ता सा देख लेते हैं कोई मॉनिटर अंडर 4,000। सस्ते सस्ते आ रहे हैं, बट ठीक है, अभी अपने को ही ठीक है, 6,000 समथिंग आ रहे हैं AOC का, जो कि अच्छी ब्रांड, अच्छा ब्रांड है वैसे देखा जाए तो। अपने पास है बजट 4,000 है फिलहाल, 3,500 है आई गेस। तो इसको देखते हैं, थोड़ा बजट को हाई करते हैं, क्योंकि पीसी अपना अच्छा बन गया है वैसे। ये 1080p का है और अगर इसका रेटिंग देखें तो अच्छा है काफी, अच्छा तो है वैसे। कहाँ गया, आर्ट टू कार्ड करते हैं, ठीक है। अभी इतना थोड़ा बजट बढ़ ही गया है, तो एक काम करते हैं हम, कीबोर्ड और माउस भी रह गया यार मॉनिटर अगर नहीं लेते तो कीबोर्ड माउस आ जाता। हाँ ठीक है, आपके पास ऑप्शन है, या तो मॉनिटर आप सेपरेटली, वैसे तो मेरा मन था नहीं मॉनिटर के साथ वीडियो बनाने का, पर मुझे लगा कि शायद थोड़ा हो गया कम प्राइस है तो मॉनिटर ले ही लेते हैं, ठीक है। अभी मॉनिटर आ गया है तो 32,000 हो गया है, तो कीबोर्ड और माउस ले ही लेते हैं। कीबोर्ड और माउस एक ले लेते हैं हम, ब्लूटूथ वाला ले लेते हैं, जो कि वायरलेस
सिलेक्ट क्यों नहीं हो रहा है? हाँ, वायर कीबोर्ड एंड माउस। ये एक लॉजिटेक का आ रहा है 1500 रुपये में, और एक HP का आ रहा है 1300 रुपये में। जेब्रोनिक का आ रहा है 700 रुपये में, बट मैं जेब्रोनिक प्रीफर नहीं करूँगा, मैं फिलहाल HP में जाऊँगा, क्योंकि HP आई गेस उससे बेटर ही होगा। ठीक है, डेल भी सही है वैसे। अब मेरे पास जो है वो लॉजिटेक का है इधर, ठीक है, और HP या डेल, HP या डेल, HP या डेल, HP ले लेते हैं, ठीक है, HP ले लेते हैं। ये हो गया। अब इतना सारा आगे 34,000 हो गया है, तो एक काम करते हैं, एक CPU कूलर ले लेते हैं, ठीक है, वो भी बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये गर्मी में थोड़ा गर्म ज़्यादा हो जाता है PC, तो उसके लिए चाहिए। तो एक CPU कूलर, कूलिंग मास्टर का होता है काफ़ी अच्छा, ठीक है, CPU कूलर का लेते हैं। ये एंटी स्पोर्ट्स भी सही है, क्योंकि हमने एंटी स्पोर्ट्स का 2 चीज़ ले लिया, अभी सोच रहा हूँ कि इसी को ही ले लेते हैं, 1500 रेट भी सही है। ये थोड़ा महंगा है, डीप कूल का, और ये कूलिंग मास्टर जो लिक्विड वाला चाहिए है नहीं, क्योंकि अपना सिस्टम इतना हाई ज़्यादा है नहीं, तो क्या फ़ायदा लेके। तो अपने को एक काम एंटी स्पोर्ट्स का ले लेते हैं, RGB कलर का फैन भी है, ठीक है, इसी को ले लेते हैं। ये हो गया ऑटो कार्ट, गो टू कार्ड। एक बार पूरा देख लेते हैं कि क्या क्या चाहिए, ठीक है। एक तो हो गया अपने को, नीचे से देखते हैं, एक हो गया i3 12th जनरेशन का प्रोसेसर हो गया, जो कि 3 साल का वारंटी है, और MSI Pro एक मदरबोर्ड हो गया, जो कि 12th जनरेशन को सपोर्ट करता है, LGA 17, ये भी 3 साल का वारंटी है। फिर एक NVMe 240GB SSD है, जो कि 3 ईयर का वारंटी इसमें भी है, और ये एक है, इसमें 2 साल का वारंटी है, और 5 साल का वारंटी किस बता, अच्छा ये रैम में 5 साल का वारंटी है। बाकी मॉनिटर का भी वारंटी बस चेक कर लेते हैं, मैंने वारंटी चेक करना भूल जाता हूँ ऑलमोस्ट, वीडियो बनाने का टाइम स्पेशली भूल जाता हूँ। बाकी हाँ, ये 3 ईयर का वारंटी है, AOC ब्रांड का, जो कि अच्छा ही है। अभी हम, ये हो गया, ठीक है, टोटल अपना बन रहा है कुछ 35,500। अच्छा, हमने कीबोर्ड का वारंटी चेक किया था क्या? कीबोर्ड का वारंटी अगर चेक किया नहीं है, हमने चेक कर लेते एक बार। कीबोर्ड का वारंटी हो गया 3 ईयर का वारंटी इसमें भी है, मतलब लगभग हमें 3 से 5 साल की वारंटी मिल रहा है हर चीज में, ठीक है। अब अपना सिस्टम पूरा का पूरा रेडी हो चुका है, ठीक है। अभी अपने को पड़ा है 35,500। 30,000 का बजट बनाया था हमने, बट 35,500 भी ठीक है, क्योंकि हमने एक्स्ट्रा एक मॉनिटर एक्स्ट्रा ले लिया। मैंने सोचा था 30,000 में अच्छा खासा PC बन जाएगा i3 का, और बिना मॉनिटर का, ठीक है, क्योंकि मॉनिटर थोड़ा एक्स्ट्रा एक्सपेंसिव हो जाता है, और बहुत सारे कभी किसी को बेजलेस चाहिए, कभी किसी को 100% SRGB चाहिए, ठीक है। तो मैंने इतना कुछ लिया नहीं ध्यान। अभी 1080p मिल गया अपने को 35,500 में विथ CPU कूलर, तो जो कि काफ़ी अच्छी बात है, 35,500 हो गया। बाकी अगर आपको थोड़ा सा चाहिए ज़्यादा एक्सटर्नल स्टोरेज, मतलब स्टोरेज की, तो आप SSD ले सकते हो दूसरा, या फिर खाली SSD से दूसरा लेने की जरूरत नहीं है। अभी हार्ड डिस्क ले लो, ठीक है, हार्ड डिस्क में खाली डेटा स्टोर ही करना है, तो वो भी 2-3 हज़ार का पड़ ही जाएगा। नहीं तो इतने में भी काफ़ी अच्छा PC बन चुका है, ठीक है। तो ये बन गया है अपना PC पूरा का पूरा। ये जितने भी प्रोडक्ट है सबके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि आपको कोई इशू ना हो कि मॉनिटर के साथ साथ अच्छा खासा PC 30,000 के अंदर कैसे बनाए, ठीक है। तो आज मैं सोच रहा था इसको लाइव करूंगा फिर एक्चुअली पहले मेरा प्लान था लाइव करने का, फिर मैं नहीं, ये काम करते पहला वीडियो है, तो फर्स्ट इसको ही अपलोड करते हैं ऐसे ही, ठीक है। और अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ, एंड जितने भी लिंक मैंने दिया है, मतलब जितने भी प्रोडक्ट का लिंक दिया है उसको जाकर चेकआउट करो, एंड मिलते हैं अगले ब्लॉग में। और अगर ये वीडियो और जैसा चाहते हो तो कमेंट में भी बताना, और अगर किसी और टॉपिक में भी चाहते हो, मतलब जैसे कि कोई दूसरा प्रोडक्ट हो गया, उसके बारे में डालना कमेंट, तो मैं उसका भी वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तो बाय बाय, लव यू ऑल।
हो चुका है छुआ।